Hi guys, myself Arshdeep Sharma. You guys are watching me on Life of Freelancer. तो भैया आज की जो हमारी वीडियो है ये है एक अनबॉक्सिंग की वीडियो एंड इस वीडियो में हम जो प्रोडक्ट लेके आए हैं वो है मैकेनिकल कीबोर्ड, मैकेनिकल गेमिंग प्रो कीबोर्ड। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं कि यार मुझे रिसेंटली पता चला था मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। पहले तो मैं मेम्ब्रेन कीबोर्ड ही यूज़ करता था, बट जब से मुझे पता चला कि मैकेनिकल कीबोर्ड्स के यार ये फ़ायदे होते। मेन चीज़ तो है कि जो मैकेनिकल कीबोर्ड पे काम करने की फील है ना, वो मैंने काफ़ी वीडियोज़ में देखा एंड लोग सारे उसको अप्रिशिएट करते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना यार, हम तो सारा दिन यही काम करते हैं, क्यों ना एक मैकेनिकल कीबोर्ड ट्राई किया जाए। तो भैया एक तो यार लॉकडाउन चल रहा है, कहीं पे मैंने मतलब यहाँ पे चंडीगढ़ में सब जगह पता किया कोई मैकेनिकल कीबोर्ड मिल जाए, बट सबके पास वही था जो TVS गोल्ड वाला। बट आई वॉज ऑल्सो लुकिंग फॉर सम RGB मैकेनिकल कीबोर्ड। तो अमेजन पे ना ये वाला कीबोर्ड मुझे सबसे अच्छा लगा। एक तो ये बजट में है और दूसरा इसमें RGB लाइटिंग है और मैकेनिकल कीबोर्ड है प्रॉपर। मैं इसका लिंक शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, कौन सा कीबोर्ड है ये। चलो इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। हाँ जी फ्रेंड्स, तो यार ये है हमारा बॉक्स कीबोर्ड का। तो अनबॉक्सिंग शुरू करने से पहले मैं बता दूं यार कि एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, ताकि अगर कोई भी और भी वीडियो आएगी ना अनबॉक्सिंग की या फिर फ्रीलांसिंग का रिलेटेड, आप लोगों को पता चल जाएगा। और बेल आइकन को प्रेस कर लो। चलो हम वेट कर लेते हैं थोड़ा। कर लिया आपने? सब्सक्राइब कर लिया ना? ठीक है, चलो फिर हम करते हैं स्टार्ट। तो यार सबसे पहले तो ये जो बॉक्स है ना, ये मुझे थोड़ा सा खस्ता हाल में मिला था, बट हाँ सील वगैरह लगी हुई थी इसकी, तो वैसे तो ठीक है ये। हाँ बाकी कीबोर्ड वगैरह ठीक था अंदर, बस बॉक्स की थोड़ी सी पैकिंग ऐसी थी। इसमें एंटी घोस्टिंग की है, मल्टी कलर बैकलाइट लाइटिंग है। ये RGB नहीं है, फुल RGB बैकलाइट लाइटिंग है। मतलब कि है कि ये आप इसको कस्टमाइज नहीं कर सकते, जैसे आपको दिख रहा है इनके ऊपर रेड है तो ये रेड ही रहेगा, ये येलो है येलो रहेगा, ये पर्पल है ब्लू है ग्रीन है, ये ऐसे ही रहेंगे, मतलब आप चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है। बट हाँ इसमें मोड्स हैं, आई गेस 12 और 13 मोड्स हैं इसके लाइटनिंग के, वो मैं आपको दिखाऊंगा बाद में कि वो कौन कौन से मोड है। मतलब बहुत ही अच्छे मोड हैं यार इसके, काफ़ी मज़ा आता है जब रात को करते हैं ना प्रोग्रामिंग वगैरह। इसके साथ आपको एक कूपन मिलता है वर्ड ऑफ वॉरशिप का। एंड बाकी तो इसके ऊपर यार प्राइस लिखा हुआ है 3,999, बट मुझे ये मिला है 2,599 का। और हाँ मैं बता दूं यार कि अभी कुछ सेल सूल नहीं है, तो इसलिए मुझे 2,599 का मिला है। बट हाँ जब सेल होगी ना कोई, तो आपको ये और भी सस्ता में मिल जाएगा। ये लिस्ट दी हुई है कि कौन कौन सी इसमें 26 कीज़ हैं जो एंटी घोस्टिंग है, तो ये सारी लिस्ट दी हुई है उन सब की। एंड बाकी इसके बाकी ये जो चीज़ें हैं वो हम बताते हैं इसके खोल के। चलो अनबॉक्सिंग करते हैं शुरू। चलो जी यार, मेन चीज़ मुझे पता क्या, सबसे शुरू में मुझे पता चला था इसका कि ना इसका वेट, मतलब मेम्ब्रेन कीबोर्ड से तो काफ़ी मतलब वेट अच्छा है इसका। और वेट से क्या होता है कि हिलता नहीं है कीबोर्ड ना काम करते हुए। तो ये है हमारा कीबोर्ड, ठीक है। इसको एक बार हम रख देते हैं साइड में। और बाकी तो ये कुछ वारंटी का है, ये इनका है भाई लव लेटर एंटी स्पोर्ट्स का। ये यार ये कोई कूपन है, मुझे तो चाहिए नहीं, अगर आप लोगों को चाहिए तो हाँ स्कैन कर लो, चाहिए तो ठीक है। चलो इसमें और ज़्यादा कुछ है नहीं है, बस यही था। अब करते हैं हमारा कीबोर्ड। भैया ये है यार, ये मुझे लग रहा है कि 1 किलो के आसपास होगा इसका वेट ना। ये है भैया कीबोर्ड, देख लो, ठीक है। इसकी जो केबल है ये भी मतलब काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है, ब्रेडेड केबल है। और लेंथ भी काफ़ी ठीक ठाक है इसकी, 1.8 मीटर लेंथ है आई गेस, ये देखो। बाकी ये इसका मतलब वो नहीं है, क्या बोलते हैं, गोल्ड प्लेटेड नहीं है, ये सिंपल है। USB का जो कनेक्टर है इसका। और ये है अभी हमारा कीबोर्ड। अगर मैं इसको साइड पे दिखाऊँ ना, यहाँ पे भी लाइटनिंग इफेक्ट है इसका, वो मैं आपको बाद में दिखाता हूँ। और ये देखो यार स्लिम कितना है, मुझे लगता है यार इससे तो मैं सब्जी भी काट लूँगा। बहुत ही फाइन है, मतलब फाइन कटिंग है इसकी पूरी, ठीक है। और नीचे ये रबड़ के शू लगे हुए हैं। एंड ये है इसकी मतलब थोड़ी सी हाइट को बड़ा करने के लिए। वाह वाह, ठीक है। चलो अब मैं इसको सेटअप करके फिर आपको दिखाता हूँ। पहले तो दिखाऊंगा कि RGB लाइटनिंग के इसके कौन कौन से मोड हैं, उसके बाद दिखाते हैं टाइपिंग हमारा, कि टाइपिंग का क्या है कैसे। मतलब इसमें ये जो टैक्टाइल आवाज़ है ना,
ये इसी का फील है जो जब काम करते हो ना तब मज़ा आता है। ठीक है। और हाँ, इस पे एक और बात बता दूं कि आई गेस 45 ग्राम का ही वेट लेती है। मतलब मेम्ब्रेन कीबोर्ड पे तो बहुत ही ज़्यादा वेट लगाना पड़ता है ना, इस पर तो बिल्कुल ही मतलब यार मेम्ब्रेन, और जो बंदा मेम्ब्रेन पे काम करता है ना वो अगर इस पे काम करेगा उसको तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है, वो खुद ही समझ आएगा कि क्या डिफरेंस है। भाई प्राइस चाहे महंगा है बट कुछ फील तो है। चलो इसको सेटअप करते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसके RGB मोड्स कौन कौन से हैं। गाइस, RGB मोड दिखाने से पहले मैं बता दूं कि इसमें जो स्विचेस हैं वो ना ब्लू स्विचेस हैं। ये देखिए ऐसी है। तो ये चेरी MX ब्लू तो नहीं है, बट हाँ ये मतलब किसी और कंपनी की ब्लू स्विचेस हैं और ऐसे लग जाता है। हाँ जी गाइस, तो ये है यार हमारा कीबोर्ड। अभी हमने सेटअप कर दिया है। ये आप इसकी RGB देख सकते हो। साइड से ये ऐसा दिखता है, मैं दिखा देता हूँ आपको। साइड से ऐसे इसकी लाइटनिंग है। हाँ, अभी मैं आपको इसके सारे मोड्स बताता हूँ एक बार लाइट ऑफ करके, फिर पता चलेगा एग्जैक्टली ना इसके मोड्स कैसे हैं। यार इसमें ना टोटल 9 मोड्स हैं, ये देखिए। तो FN और इंसर्ट जो है कि उससे इसके मोड हम चेंज कर सकते हैं। ये देखिए, ये है फर्स्ट मोड, इसमें कीबोर्ड ऐसे दिखता है। ये देखो, ये जब हम कोई क्लिक करते हैं तो उस की से इसका लाइटनिंग स्टार्ट होती है। ये है थर्ड मोड, ये है वेव। ये है फोर्थ मोड, ये रो वाइज चलता है। ये है फिफ्थ मोड। इससे आप इसकी ब्राइटनेस कम कर सकते हो ऐसे करके, ये आपको पता चल जाएगा। और ब्राइटनेस को ज़्यादा भी कर सकते हो, इसकी स्पीड कम कर सकते हो। ठीक है। और ये है इसका नेक्स्ट मोड, इसमें ये स्टिल रहता है, कुछ भी अगर करो स्टिल रहेगा। ये है जिस भी की पे प्रेस करोगे वो ब्लिंक करेगी। ये देखिए, मुझे वैसे पर्सनली ये अच्छा लगता है। ये है गेमिंग मोड, इसमें WASD की, एस्केप और ये 4 एरो कीज ये ऑन हो जाती हैं, बाकी सारा कीबोर्ड लाइटनिंग ऑफ हो जाती है। ये है ब्रीदिंग मोड। ये हमने उसकी स्पीड जैसे इंक्रीज़ कर दी थी ना, इस वजह से ये थोड़ा फास्ट चलने लग गया। अब आई गेस ये हैं इसके सारे मोड्स। हाँ, तो चलो अभी मैं आपको इसकी टाइपिंग का दिखाता हूँ। इसका टैक्टाइल जो वॉइस है, फील है, वो कैसा आता है। ओके गाइस, तो ये थी हमारी आज की अनबॉक्सिंग वीडियो फॉर मैकेनिकल कीबोर्ड ANT eSports MK3400 V2W। एंड आई होप कि मैंने सारे पॉइंट्स कवर कर दिए हैं। एंड अगर आपको कोई और भी क्वेरी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हो, तो मैं आपको वहीं पे रिप्लाई कर दूंगा किसी को कोई भी पूछना हो इस कीबोर्ड के बारे में। और अगर यहाँ तक वीडियो को देख रहे हो तो यार वीडियो को लाइक करना मत भूलना,
I guess this is it, guys. I hope you guys like the video. Please do like, share, subscribe, and definitely comment on this video. And चलो, bye bye guys, take care. मिलते हैं अब नई वीडियो में.